Ako lagi sa mga journey yan. Actually, nakakamalusay. ये देखा दोस्तों कितनी काली घना घने बादल हैं और बारिश हो रही हल्की हल्की और लाइट जल करके लोग फिर भी घर से निकले हुए हैं। यहाँ कोई परवाह नहीं करता मौसम, चाहे गर्मी हो चाहे ठंडी हो, घर से निकल जाते हैं, कपड़े पहन लेते हैं, रेनकोट वगैरह, फिर भी घूमते रहते हैं। ये देखें दोस्तों मौसम बड़ा खुशनुमा हो चुका है, ठंडा हो गया है। हल्की हल्की बारिश हो रही है और घने बादल हैं, पहाड़ों में आप देख रहे होंगे।